पुलिस वाला की ड्यूटी सख्त से सुन ले। रियल में पुलिस वाला हीरो भाई साहब। ऐसा मौका पे या कोई वैसी कोई घटना हो जाए पुलिस वाला तत्पर है। ऐसे देख ले हालत अच्छा पुलिस वाला की है। हाँ खड़े ना हो रहे हो यार हो से वाटी का पानी लाग गए मुन तो। हाँ जमीन में वो हाँ बोर करवा रहा से बंद हो जाए ऐसे चौक हो जाए ऐसे। एक बार करवाने के बाद कोई चेक ना करता। भाई साहब बहुत ज़्यादा तबाही है नुकसान है। देखिए पब्लिक की हालत। पब्लिक देख 3 स्टार की देख बाजार रियल में पुलिस मेहनत कर रही है। इतना भारी पानी बहाव में आ रहा है इधर। हाँ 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 मसाज पार्लर में चलता मस्त चलता लेट दे।